إن الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى وقادة التقى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگ دوستو، اللہ تبارک تعالی نے ہمیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ان کی زندگی کو ہمارے لیے نمونہ بنایا کہ ان کی زندگی کے مطابق اگر ہم نے زندگی گزاری تو ہماری زندگی دنیا میں بھی کامیاب ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہے. تو لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا تذکرہ چل رہا ہے اور 8 ہجری کے واقعات مکمل ہو چکے. اللہ تبارک و تعالی نے فتح مکہ عطا فرما دیا، یعنی مکہ مکرمہ فتح ہوا، جہاں سے اسلام کی دعوت کی ابتدا اور اسلام کی دعوت کی شروعات ہوئی تھی. اللہ تبارک و تعالی ایسے مقامات کو قبول فرماتے ہیں جہاں سے کسی خیر کی ابتدا ہوتی ہے. اسی بنیاد پر ہم اللہ تبارک و تعالی سے اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے ملک سے بھی بہت ساری خیر کی ابتدا فرمائی ہے. علوم کے اور مدارس کے سلسلے کی اللہ تعالی نے ابتدا یہاں سے فرمائی، اسی طرح دین کی محنت اور دعوت و تبلیغ کے سلسلے کی ابتدا اللہ نے اس ملک سے فرمائی ہے. اس وجہ سے ہم امید کر سکتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالی اس ملک کو بھی فتح فرمائیں گے، یعنی اس ملک کو بھی ہدایت عطا فرمائیں گے، جیسے اللہ تبارک تعالی نے مکہ والوں کو ہدایت عطا فرمائی تھی. اس سلسلے میں ایک بات یہ عرض کر دی جائے کہ عام طور سے بہت سارے لوگ، میڈیا والے بھی اس کو اچھالتے ہیں، اور بعض وہ لوگ جو مسلمانوں کے، خاص طور سے نوجوانوں کے ذہن کو خراب کرنا چاہتے ہیں، وہ ایک حدیث پیش کرتے ہیں غزوہ ہند کے تعلق سے کہ جس میں یہ بات کہی گئی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت سنائی ان لوگوں کے لیے کہ جو ہندوستان پر حملہ کریں گے. تو غزوہ ہند کے نام سے اس حدیث کو پیش کیا جاتا ہے اور اس کے ذریعے سے نوجوانوں کی ذہن سازی کرنے کی کوشش ہوتی ہے کہ دیکھو، حکومت کے خلاف یا ہندوستان کے خلاف کاروائی کرنا یہ خود احادیث میں ملتا ہے، حالانکہ حدیث پاک کا کہیں بھی یہ مطلب نہیں ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ محدثین کو اس کی سند میں کلام ہے، اور اگر اس حدیث کو ہم درست بھی مان لیں تو علماء نے لکھا ہے کہ یہ حدیث محمد بن قاسم رحمۃ اللہ علیہ جب یہاں پر تشریف لائے تھے ان کے ذریعے سے اس حدیث کی بشارت پوری ہو چکی ہے. قیامت سے پہلے ایسا ہوگا، ایسا کسی حدیث میں، کسی روایت میں نہیں ملتا ہے. تو چونکہ میڈیا والے بھی اور بعض غلط ذہن کے لوگ بھی اس حدیث کو استعمال کرتے ہیں ہندوستان پر حملہ کرنے کے لیے، تو کہیں پر بھی احادیث میں ہمیں یہ باتیں نہیں ملتی ہیں. ہمیں صحیح اسلام کی تعلیمات کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ اسلام کے نام پر، قرآن کے نام پر، حدیث کے نام پر کوئی ہمیں گمراہ کر دے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. بہرحال بات یہ چل رہی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے بعد جب مدینہ منورہ پہنچے ہیں تو 9 ہجری شروع ہو چکی تھی، اور چونکہ اب مکہ فتح ہو چکا ہے، اطراف کے تمام علاقے فتح ہو چکے ہیں، خیبر ہے، طائف ہے، اور اسی طرح اطراف کے قبیلے والے، یہ سب کے سب حلقہ بغوش اسلام ہونا شروع ہو گئے. اس لئے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرما دیا تھا اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، کہ تم دیکھو گے کہ جب اللہ کی مدد آئے گی تو فوج در فوج، جماعت در جماعت، لوگ اسلام میں داخل ہونے شروع ہو جائیں گے. چنانچہ یہ 9 ہجری کا سال عام الوفود کہلاتا ہے، کہ اس سال میں کثرت سے قبیلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے رہے اور اسلام قبول کرتے رہے. اس لیے کہ عرب کے بہت سارے قبیلے
कुरैश का इंतजार कर रहे थे, इसलिए कि कुरैश का एक मकाम था, एक दबदबा था। तो कुरैश क्या करते हैं, इसके इंतजार में थे। अब चूंकि कुरैश भी ईमान ला चुके थे, अबू सुफियान और सफवान बिन उमैया और हिंदा और पता नहीं कितने ऐसे लोग कि जिन्होंने कसमें खा रखी थी कि हम मुसलमान नहीं होंगे, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने उनको भी हिदायत दे दी, इकरमा बिन अबी जहल वगैरह वगैरह बहुत सौ के नाम आ चुके हैं। तो चूंकि कुरैश अक्सर मुसलमान हो चुके तो लिहाजा बहुत सारे कबीले खुद ब खुद हुजूर की खिदमत में आते रहे और आपकी इताअत और अल्लाह की इताअत को कबूल करते रहे, बैत करते रहे। तो ये नवी हिजरी का तकरीबन 6 महीने से ज्यादा का अरसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा ही में गुजारा। अलबत्ता सहाबाए कराम को भेजते रहे, एक तो कबीलों की तरफ दावत को लेकर, चुनांचे मुख्तलिफ सहाबाए कराम को भेजा, किसी को बनू तमीम की तरफ भेजा, किसी को कहीं भेजा, किसी को कहीं भेजा, चुनांचे इन्होंने जाकर दावत दी, किसी ने दावत को कबूल किया, किसी ने इस वक्त भी इनकार किया, लेकिन बहरहाल बहुत सारे लोग आकर हुजूर की खिदमत में इस्लाम कबूल करते रहे। साथ ही साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात वसूल करने के लिए भी सहाबा इकराम को मुख्तलिफ कबीलों की तरफ भेजा। ज़कात क्या चीज है, असल में इसको भी समझने की जरूरत है। जैसे आजकल की हुकूमतें हैं कि हुकूमत चलने के लिए कहीं ना कहीं उसको आमदनी की जरूरत होती है, तो लिहाजा टैक्स की शक्ल में और अलग अलग चीजों की शक्ल में अलग अलग सेस और वैट के नाम पर हुकूमतें टैक्स वसूल करती हैं और उसके जरिए से हुकूमत का अपना मामला, निजामे हुकूमत चलता है। तो ऐसे ही ज़कात का निज़ाम हकीकत में इस्लामी हुकूमत के चलाने का एक तरह का निज़ाम था। चुनांचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, बल्कि खुलफाए राशिदीन के ज़माने तक ये सिलसिला रहा कि ज़कात इज्तिमाई तौर पर जमा की जाती थी, यानी बैतुल माल होता था तो बैतुल माल में तमाम लोगों की ज़कात जमा होती थी और फिर उसके बाद ज़रूरतमंद लोग कौन कौन हैं इनको आइडेंटिफाई किया जाता था, इनकी खोज की जाती थी और फिर बैतुल माल से उनको वजीफा दिया जाता था। तो ये एक पूरा निज़ाम था, बल्कि कुरान ने भी हर जगह पर अकीमुस्सलाह व आतुज़्ज़का एक साथ बयान किया है। तो जैसे नमाज जमात के साथ है, नमाज इज्तिमाई अमल है, ऐसे ही ज़कात भी इज्तिमाई अमल है। लेकिन जाहिर है कि जब से मुसलमानों का शिराजा बिखर गया, जैसे आजकल की हुकूमतों में होता यह है कि हुकूमत को टैक्स जमा करने के लिए सीए के पास से ऑडिट कराया जाता है, ऐसे ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जमाने में आमिलीन को कबीलों की तरफ भेजते थे और वो जाकर मालदारों का, कबीले वालों का पूरा ऑडिट करते थे। इसलिए कि उस जमाने में सबसे कीमती माल जानवर हुआ करते थे, ऊंट बकरियां वगैरह होती थी और इसी तरह सोना चांदी वगैरह ये भी होते थे। तो पूरे माल का ऑडिट होता था और फिर उसमें से ज़कात वसूल करके मदीना लाई जाती थी, बैतुल माल में जमा होती थी। तो बहरहाल जब से मुसलमानों का शिराजा बिखर गया तो ये इज्तिमाई अमल भी हमसे छूट गया। हालांकि अब भी मुसलमानों की जिम्मेदारी है कि जहां तक हो सकता है, पूरी उम्मत एक साथ नहीं जमा कर सकती, लेकिन अगर मुल्क की सतह पर हो सके, सूबाई सतह पर हो सके, इलाके की सतह पर हो सके या एक एक मकाम की सतह पर हो सके तो ज़कात को इज्तिमाई तौर पर जमा करना चाहिए, या मकाम भी ना हो सके, चंद ज़कात निकालने वाले एक साथ अपनी ज़कात को जमा करें और फिर जरूरतमंदों को आइडेंटिफाई करें और फिर उसके बाद जो है अपनी ज़कात को अदा करें, यही ज्यादा बेहतर तरीका है। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस साल एक तो कबाइल की तरफ दावत के लिए सहाबाए कराम को भेजा और इसी तरीके से ज़कात वसूल करने के लिए सहाबाए कराम को भेजा। तो बहरहाल ये साल तकरीबन 6 महीने से ज्यादा इसी तरीके से गुजरा था। अलबत्ता अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रजब का महीना आते आते इस बात की खबर मिली कि कैसर रूम, जिसके साथ मूता की लड़ाई एक साल पहले हुई थी, जिसमें 3 सहाबा शहीद हो गए, कई शहीद हुए लेकिन 3 जिम्मेदार सहाबा शहीद हुए, तो वहां से खबर मिली कि कैसर रूम दोबारा, चूंकि उस वक्त में शिकस्त हो गई थी, तो अब दोबारा 40,000 का लश्कर जमा करके मदीना की तरफ आना चाहता है। और बावसूख जराए से ये बातें मिली, यहां तक कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तो फरमाते हैं कि हमें मदीने में रहते हुए हमेशा गस्सानियों का खतरा रहता था। गस्सानी ये
ऐसे रूम के साथ मिले हुए अरब के चंद कबाइल थे जो अरब के सरहद पर रहा करते थे। तो हजरत उमर फरमाते हैं कि हमें बार बार इस बात का खदशा रहता कि कहीं गस्सानी मदीने पर हमला न कर दे। एक मरतबा फरमाते हैं हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के मेरे एक अंसार के साथ मुआखात थी, भाईचारा था। तो होता यह था कि जिस दिन मैं हुजूर की खिदमत में जाता वो अपनी तिजारत पर चले जाते और फिर शाम में आने के बाद हुजूर की खिदमत में क्या क्या बातें पेश आई मैं सब चीजें बयान कर देता। फिर अगले दिन मैं तिजारत पर जाता और वो हुजूर की खिदमत में जाते, सारी बातें सुनते, शाम में आकर इस बात की इत्तला देते। तो एक मरतबा ऐसा हुआ कि शाम के वक्त में वो अंसारी हजरत उमर की खिदमत में आए और जो है जोर जोर से दरवाजा पीटने लगे। उमर ने कहा क्या बात है, गस्सानी आ गए? यानी मतलब इतना खौफ था कि जब भी कोई हड़बड़ाहट होती तो ऐसा लगता कि गस्सानियों ने हमला कर दिया या आ गए, इस तरह खौफ का माहौल था। तो हजरत उमर बाहर निकले तो उन अंसारी ने कहा गस्सानी नहीं, गस्सानियों के आने से बड़ा वाकया पेश आया, बड़ा हादसा पेश आया। उमर ने फरमाया क्या हुआ? फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाज मुताहरात को तलाक दे दी है। हजरत उमर के गोया के पैरों से जमीन खिसक गई, फौरन हुजूर की खिदमत में पहुंचे। और फिर वो मशहूर वाकया है कि हुजूर की खिदमत में जब पहुंचे तो देखा कि आप बरहना बदन एक टाट पर सोए हुए हैं और उस टाट के निशानात हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन पर जाहिर हो रहे हैं। ना कि खैबर फतह हो चुका था लेकिन आपने इख्तियारी तौर पर अपने लिए फक्र को पसंद किया था, दुनिया से बेरगबती को पसंद किया था। तो हजरत उमर ने हाजिर खिदमत होकर पूछा कि अल्लाह के रसूल क्या आपने अपनी अजवाज को तलाक दे दी है? फरमाया कि नहीं, तलाक नहीं दी है, अलबत्ता अलैदगी इख्तियार की है। चुनांचे एक महीने तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजवाज मुताहरात से अलैदगी इख्तियार की थी। मसला क्या था कि अजवाज मुताहरात ने मुतालबा किया कि अल्लाह के रसूल खैबर फतह हो गया और फला फतह हो गया, फला फतह हो गया, तो अब हमारे नफ्ते में, हमारे खर्चे में इजाफा कर दिया जाए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात नागवार गुजरी, कहा कि जो है मैं नबी रहमत बनाकर भेजा गया हूँ, मैं बादशाह बनाकर नहीं भेजा गया। हाँ, अगर तुमको दुनिया चाहिए तो मैं तुम्हें दुनिया देने के लिए तैयार हूँ लेकिन अपने से जुदा कर दूंगा। तो तमाम अजवाज मुताहरात ने कहा कि नहीं अल्लाह के रसूल, हम आपका साथ चाहते हैं, हमें दुनिया नहीं चाहिए। तो बहरहाल इस बात से नाराजगी की वजह से हुजूर ने एक महीना अलैदगी इख्तियार की थी। तो बहरहाल, तो कहने का मकसद ये कि मदीने में हमेशा रूमियों का, गस्सानियों का ये खतरा रहता था। तो हुजूर को जब इत्तला मिली कि 40,000 का लश्कर तैयार है तो हुजूर ने ये फैसला फरमाया कि बजाय उनके मदीने की तरफ आने के हम उनकी तरफ पेश कदमी कर उनसे मुकाबला करेंगे। चुनांचे हुजूर ने ऐलान कर दिया कि हमें तबूक की तरफ जाना है, चूंकि तबूक ये आखिरी सरहद थी जजीरतुल अरब की। आज भी सऊदी अरब के सरहदी इलाके में तबूक का इलाका वाकई है, तकरीबन 900 या 1000 किलोमीटर का फासला है मदीना मुनव्वरा से। तो चूंकि फासला लंबा था और गर्मी शिद्दत की थी और खजूर पकने के लिए तैयार थे और सहाबा का हाल ये था कि तंगी की हालत थी, अब ऐसे हाल में हुजूर ने ऐलान फरमा दिया कि सबको निकलना है, सबको चलना है। तो अब जो है सहाबा इकराम के लिए बड़ा गिरा गुजरा ये, और मुनाफिकीन ने तो इसको बहुत हवा दी, कहा कि ये देखो ये मक्का फतह करने के बाद अब सोच रहे हैं कि रूमियों को फतह करेंगे। हालांकि कैसर रूम उस वक्त की सुपर पावर थी और उससे टकराना ये कोई आसान बात नहीं थी, 1000 से ज्यादा साल गुजर चुके थे कि वो हुकूमत चली आ रही थी। तो बहरहाल, तो मुनाफिकीन ने फिर जो है अलग अलग शोशे छोड़ने शुरू किए, कभी कहा कि ला तनफिरु फिल हर, के गर्मियों में ना निकलो। तो अल्लाह तबारक तआला ने कुरान की आयत नाजिल फरमा दी कि जो है जहन्नम की आग इससे ज्यादा गर्म है, इससे ज्यादा सख्त है, अगर तुम्हें कुछ अंदाजा हो, कुछ समझ हो तो ये गर्मी तो कुछ नहीं है। असल में इस वाकये के जरिए से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को इस बात पर आमादा किया कि हर हाल में अल्लाह उसके रसूल की मानना है, हर हाल में अल्लाह उसके रसूल को हुक्म को पूरा करना है, चाहे हमारे अपने हालात जैसे कैसे भी हो। इन फिरू खिफाफम वतिकाला, जिस हाल में भी हो अगर तुम्हें अल्लाह के रास्ते में निकलने के लिए कहा जाए, अगर दीन का कोई तकाजा पेश किया जाए तो उसके लिए तुम्हें तैयार होना है। तो इस बात पर सहाबा इकराम को आमादा किया। चुनांचे तंगी के बावजूद सहाबा इकराम ने
पूरा पूरा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। तकरीबन 30,000 सहाबा जमा हुए जाने के लिए कि हम तैयार हैं आपके साथ आने के लिए, लेकिन मसला यह था कि इतने साजो सामान नहीं थे तो फिर किस तरीके से जाएंगे। तो हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इन्होंने तकरीबन 300 घोड़े मां सामान के हुजूर की खिदमत में पेश किया। इसी तरह 30 किलो चांदी और तकरीबन 5 किलो सोना ये हुजूर की खिदमत में पेश किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े खुश हुए और बार बार जो है हजरत उस्मान का दिया हुआ जो सिक्के थे चांदी सोने के, इसको उलटते पलटते रहते और फरमाते कि आज के बाद उस्मान कोई नेकी ना करे तब भी उसके लिए ये काफी है। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 4,000 दिरहम इनके घर में थे, ये सब के सब उठाकर हुजूर की खिदमत में लेकर आए। तो बज़ाहिर 4,000 दिरहम कम पड़ते थे दूसरों के मुकाबले में, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों से तो ये पूछते रहे कितना लेकर आए कितना लेकर आए, तो हर एक ने अपना अपना बताया। हजरत उस्मान ने बताया हजरत आसिम बिन अदी 13 टन अनाज हुजूर की खिदमत में पेश किया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु आधी अपनी मिल्कियत हुजूर की खिदमत में पेश की। इसी तरह हजरत तलहा हजरत साद बिन उबादा वगैरह अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु इन्होंने अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक पेश किया, बल्कि बाद सहाबा तो वो एक मुट्ठी खजूर लेकर आए कि हुजूर हमारे पास इसके अलावा कुछ नहीं है, आप इसी को कबूल फरमा ले। हुजूर ने उसको भी कबूल फरमाया। तो बहरहाल जब सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लेकर आए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल बदल दिया, पूछा अबू बकर घर में क्या छोड़कर आए हैं। फरमाया कि अल्लाह के रसूल अल्लाह उसके रसूल को छोड़कर आए हैं, बाकी घर से सब कुछ निकाल कर लाया हूं। तो बहरहाल ये जैशुल उसरा कहलाता है कि 30,000 का लश्कर था और बल्कि बाद सहाबा हुजूर की खिदमत में आए। पहले तो मुनाफिकीन आए, मुनाफिकीन ने आकर कहा कि हमारा ये उज्र है ये उज्र है ये उज्र है। हुजूर ने कह दिया कि जाओ चले जाओ, इजाजत दे दी। इस पर हालांकि आयत नाज़िल हुई अफल्लाहु अनका लिमा अज़िनता लहुम हत्ता यतबय्यन लकल लदीन सदकू व तअलमल काज़िबीन, आपने इनकी इजाजत क्यों दी, हालांकि अगर आप इजाजत ना देते तो सच्चे और झूठे का पता चल जाता कि अगर ये सच्चे ईमान वाले होते तो आपके साथ आते और अगर सच्चे नहीं होते तो पीछे रह जाते, आपने इजाजत क्यों दी। हुजूर को गया कि एक तरह की तंबीह की गई, बाद में ज़ाब्ता बताया कि ला यस्तज़िरुकल लदीन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो अल्लाह उसके रसूल पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हैं ये कभी भी आपसे इजाजत नहीं मांगेंगे। यानी हालात में, जब हालात हो जरूरत हो और फिर जो है जब हुजूर ऐलान करें फिर जाकर आप अपना उज़्र पेश करें तो ये ईमान वाले की अलामत नहीं है, बल्कि ईमान वाला तो अपने आप को अल्लाह रसूल के नाम पर झोंक देता है तो ये ईमान वालों की अलामत है। तो बहरहाल हुजूर मुनाफिकीन को इजाजत देते रहे, लेकिन कुछ सहाबा आए हुजूर के पास कि अल्लाह के रसूल हम तो आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं लेकिन हमारे पास सवारी नहीं है, आप सवारी का इंतजाम कर दे तो हम जो है निकलने के लिए तैयार हैं। तो हुजूर फरमाते ला अजिदुमा अहमिलकुम अलैह, हुजूर ने कहा मेरे पास भी सवारी का इंतजाम नहीं है। तो तवल्लु व अयुनहुम तफीदु मिन अद्दमई हसनन अल्लाह यजिदु मा युनफिकून, अल्लाह ने तारीफ फरमाई उन सहाबा की कि जब हुजूर ने भी कह दिया कि मेरे पास सवारी के लिए कोई इंतजाम नहीं तो ये रोते हुए वापस लौटे हैं कि हम अल्लाह के रास्ते में जाना चाहते हैं लेकिन हमारे पास सवारी का इंतजाम नहीं, हम पर कोई खर्च करने वाला नहीं। तो इस पर ये रोते हुए वापस हुए, अल्लाह ताला ने इनकी तारीफ बयान की है कुरान में। तो बहरहाल ये हुआ कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रवानगी का ऐलान फरमा दिया और आप मदीना मुनव्वरा से रवाना हुए। सहाबा फरमाते हैं कि ये जैशुल उसरा था, एक ऊंट पर 18-18 सहाबा बारी बारी सवार होते थे, तो आप अंदाजा करें कि क्या हाल होगा। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक के मकाम तक पहुंचे, दरमियान में कौम समूद की बस्ती से गुजर हुआ तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दिया कि यहाँ का पानी को इस्तेमाल न करे, और कौम समूद जो पहाड़ों में घर बनाते थे आज भी उनके खंडरात उनके घर सऊदी के इलाके में अल उला गालिबन नामी इलाका है, अब तो उसको सैर और सयाहत के लिए खोल दिया गया है। तो हुजूर जब वहां से गुजरे तो फरमाया कि जल्दी से यहाँ से गुजरो, ये अजाब वाली बस्ती है, जैसे मक्का ये अमन वाला शहर है, यहाँ पर जो दाखिल होता है वो मामून हो जाता है, अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतों को हासिल करता है, ऐसे ही जो अजाब वाली जगहों से गुजरते हैं तो लिहाजा उनको चाहिए। आज भी बहुत से ऐसे मकामात हैं जो अजाब ज़दा इलाके हैं तो यहाँ पर सैर और तफरीह के नाम पर नहीं जाना चाहिए,
हाँ इबरत के नाम पर आदमी चला जाए तो समझ में आती है बात, लेकिन सैर व तफरीह के लिए वहां पर जाए ये मुनासिब नहीं है। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौम समूद की बस्ती से गुजरे और वहां से पानी लेने से आपने मना फरमाया। फिर उसके बाद आगे चलकर एक मकाम पर गालिबन तबूक ही के मकाम पर पहुंचे तो वहां जो चश्मा था बहुत थोड़ा थोड़ा पानी निकल रहा था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बर्तन में जमा फरमाया और उससे खुद अपने चेहरे अनवर को धोया, हाथ को धोया और वो पानी दोबारा उस चश्मे में डाला तो चश्मा उबलने लगा, यहाँ तक कि इतना बड़ा चश्मा हुआ कि सारे लश्कर ने उससे सैराबी हासिल की। और हुजूर ने फरमाया एक सहाबी से कि तुम देखोगे कि यहाँ से यहाँ पर तुम बागात को देखोगे, अभी तो पानी भी नहीं है लेकिन फरमाया कि एक जमाना आएगा कि तुम बागात को देखोगे। चुनांचे उसके बाद वहां पर उन सहाबी ने बागात को भी देखा। तो बहरहाल तबूक के मकाम पर हुजूर ने 20 दिन तक कयाम किया, 15 दिन जाने में लगे, 15 दिन आने में लगे और 20 दिन का वहां पर कयाम रहा। मुकाबले की बाकायदा नौबत नहीं आई, इसलिए कि जैसे सहाबा वहां पर पहुंचे अल्लाह तबारक तआला ने हुजूर की बरकत से, सहाबा की बरकत से दुश्मनों के दिलों में ऐसा रोब डाल दिया कि वो अपने तौर पर बिखर गए, बनु गस्सान भी बिखर गए। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां रहकर वही अपने दावती मिशन को पूरा किया। वहां अतराफ के कबीले हुजूर की खिदमत में आए, किसी से सुलह हुई, कोई जिजिया देने पर तैयार हुआ, कोई इस्लाम कबूल करने पर तैयार हुआ, मुख्तलिफ नौइयतें होती रही। दरमियान में एक कबीले से मुताल्लिक ये भी बात रह गई कि हुजूर की खिदमत में एक कबीले को लाया गया, उसमें एक औरत थी, सफाना नाम था उसका। तो जब हुजूर उसके पास से गुजरे तो उसने खड़े होकर कहा कि ए अल्लाह के रसूल कि आप तो करीमों के साथ करम का मामला करने वाले हैं। फरमाया कि तुम कौन हो? कहा कि मैं मशहूर हातिम ताई की बेटी हूँ और मेरा भाई अदी बिन हातिम वो ईसाई था, जाहिर है कि ये लोग ईसाई थे, तो ये शाम की तरफ भाग कर चला गया, अब मेरा कोई पुरसाने हाल नहीं, आप मुझ पर रहम फरमाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ करम का, सखावत का, रहम का मामला किया। आपकी सखावत को देखकर उसने कहा कि आप यकीनन अल्लाह के रसूल हैं, आप मुझे इजाजत दें और मेरे लिए इंतजाम करें, मैं मुल्क शाम जाकर अपने भाई अदी बिन हातिम को वापस लेकर आती हूँ। चुनांचे हुजूर ने इनके लिए इंतजाम किया, ये गई शाम और अपने भाई अदी बिन हातिम, हातिम ताई के बेटे, इनको हुजूर की खिदमत में लेकर आए। और जब हुजूर की खिदमत में ये आए तो इन्होंने हुजूर के सामने बाकायदा मुकालमा किया। हुजूर ने इनको इस्लाम की दावत दी, इन्होंने कहा कि मैं तो ईसाई मजहब पर हूँ तो मुझे इस्लाम लाने की क्या जरूरत है? तो हुजूर ने इनको और ईसाइयत के बारे में बताया कि तुम तो ऐसा करते हो हालांकि इंजील में ये हराम है, तुम ऐसा करते हो हालांकि ये तो हराम है। तो जब हुजूर की मालूमात से वो मरऊब हो गए और फिर उन्होंने इस्लाम कबूल किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके सामने तीन पेशीन गोइयां रखी कि अदी एक वक्त आएगा तुम देखोगे कि हिरा से, हिरा उस जमाने का एक बड़ा शहर था मुल्क शाम में, कहा कि हिरा से एक औरत चलेगी और अपने कजावे पर बैठकर यानी पूरे जेवरात के साथ लदी हुई होगी और वो मक्का मुकर्रमा आकर बैतुल्लाह का तवाफ करेगी, लेकिन कोई उसको जान का या माल का खतरा नहीं होगा। तो हजरत अदी फरमाते हैं कि मैंने वो वक्त देखा। दूसरी बात ये फरमाई कि अदी तुम देखोगे कि किसरा बिन हुरमुस के खजाने फतह किए जाएंगे, यानी किसरा के जो पर्शियन एम्पायर है उसके खजाने फतह किए जाएंगे। तो हजरत अदी बिन हातिम फरमाते हैं कि बाद में ऐसा हुआ कि मैं खुद उस लश्कर में शामिल था जिन्होंने मदाइन पर हमला किया और जो है पर्शियन एम्पायर को खत्म किया, मैं खुद उस लश्कर में शामिल था। तीसरी बात ये इरशाद फरमाई कि अदी बिन हातिम तुम देखोगे कि जकात देने वाले लोग होंगे लेकिन जकात लेने वाला कोई नहीं होगा, सदकात कबूल करने वाला कोई नहीं होगा, इसलिए कि अल्लाह तबारक तआला सबको मालदारी और तवंगरी अता फरमाएंगे, इसलिए कि जकात का निजाम ही ऐसा निजाम है कि जिसके जरिए से दुनिया से गुर्बत, इफलास, फकर, फाका, पॉवर्टी इसको खत्म किया जा सकता है। तो वो सिर्फ जकात का निजाम है जिसके बारे में मैंने अर्ज किया कि अगर इसको इज्तिमाई तौर पर किया जाए तो यकीनन एक एक मोहल्ला, एक एक बस्ती, एक एक गांव को टारगेट बनाकर उस बस्ती के मालदार जो जकात देने वाले हैं वो एक साथ जब अपनी जकात को अदा करेंगे और अपनी ही बस्ती के जरूरतमंदों को, माजूरों को, यतीमों को, बेवाओं को आइडेंटिफाई करेंगे कि भाई हाँ ये जरूरतमंद है और उनको इतना देंगे कि आइंदा वो मांगने की जरूरत उनको महसूस ना रहे। जरूरी नहीं है कि आदमी 100 लोगों में अपनी जकात तकसीम करे, उसके बजाय 10 लोगों को दे, लेकिन इस तरीके से दे कि
आइंदा वो मोहताज न रहे, आइंदा वो जकात लेने वालों के बजाय जकात देने वाले बन जाए, तो जाहिर है कि खुद ब खुद मालदारी जो है अल्लाह तबारक तआला तवंगरी अता फरमाएंगे। तो ये तीन पेशीन गोइयां हजरत आदी बिन हातिम फरमाते हैं कि दो तो मेरी जिंदगी में पूरी हो गई और तीसरी यानी जकात देने वाले होंगे लेने वाले नहीं होंगे, शायद मेरी जिंदगी बाकी रही तो मैं देखूं या तो फिर मेरे बाद तुम देखोगे अपने शागिर्दों को, ये फरमाया करते थे। बहरहाल यहाँ जो तबूक में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़याम रहा, जैसे अर्ज किया कि मुनाफिकीन तो मदीने में पीछे रह गए, अलबत्ता चंद सहाबा ऐसे थे कि जो पीछे रह गए थे, जिसमें एक अबू जर गफारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, तो हुजूर जब निकले तो ये निकल नहीं पाए, लेकिन जो है इनका इरादा ये था कि मेरी ऊंटनी दुबली पतली है, थोड़ा सा मैं इसको चंद दिन तक खिलाऊं पिलाऊं और फिर उसके बाद जब ये मोटी ताजी हो जाए तो इसको सवार होकर हुजूर के साथ जा मिलूंगा। लेकिन जब चंद दिन गुजरे कि कुछ समझ में नहीं आया कि ऊंटनी चलने के काबिल हो रही है नहीं हो रही है, तो सीधा हजरत अबू जर गफारी ने अपना सामान लिया, अपने कमर पर लादा और चलते चलते निकल गए मदीने से और तबूक में जाकर हुजूर से मुलाकात की। जब हुजूर ने देखा तो हजरत अबू जर आए हैं, बहुत खुश हुए, फरमाया कि ये अकेले आया है, ये अकेले जिंदगी गुजारेगा और इसकी मौत भी अकेले होने की हालत में आएगी, अलबत्ता मुसलमानों की एक जमात इसकी तजहीज और तकफीन करेगी। चुनांचे हुआ यही कि बाद में चलकर हजरत अबू जर रज़ियल्लाहु अन्हु के दीगर सहाबा से बाज़ मसाइल में कुछ इख्तलाफ हुआ, तो हजरत उमर के जमाने में या हजरत उस्मान के जमाने में इनको रबजा मुंतकिल कर दिया गया, मदीने से दूर एक तन्हाई का मकाम है और आज भी वहां पर कुछ नहीं है, तो जो है हजरत अबू जर ने वहीं पर तन्हा जिंदगी गुजारी। जब मौत का वक्त आया तो सिर्फ बीवी साथ में थी और कोई साथ में नहीं, कहा कि अब तुम्हारा क्या होगा, उन्होंने फरमाया कि तुम मेहमानों के खाने का इंतजाम कर दो, कि अल्लाह के रसूल ने मुझसे कहा है कि अबू जर अकेला जिएगा और अकेला मरेगा, अलबत्ता मुसलमानों की एक जमात उसकी तजहीज और तकफीन करेगी। चुनांचे जहन का इंतकाल हुआ, बीवी ने खाने का इंतजाम किया और वहीं पर अब्दुल्ला बिन मसूद अपनी जमात के साथ कहीं जाते हुए वहां पर पहुंचे, देखा अबू जर गफारी का इंतकाल हुआ तो वहीं पे तजहीज और तकफीन की, नमाज जनाजा पढ़ाई, फिर बीवी ने खाना पेश किया कि तुम्हें कैसे पता हम आने वाले हैं, कहा मरने वाला बता कर गया कि मुझसे सही और सच्ची बात कही गई है। इसी तरह एक और सहाबी थे अबू खैसामा, ये भी पीछे रह गए थे, लेकिन जैसे इनको एहसास हुआ कि मदीने में सिवाय मुनाफिकीन के कोई नजर नहीं आ रहा है तो ये भी फौरन अपना घोड़ा दौड़ाते हुए निकले और जैसे हुजूर ने दूर से देखा कि कोई घोड़सवार आ रहा है, आपने इनके चाल ढाल को देखकर ही फरमाया कुन अबा खैसामा, हो न हो ये अबू खैसामा है। चुनांचे ये भी जब आए हुजूर ने इनको दुआएं दी, अलबत्ता तीन सहाबा जो है काब बिन मालिक, हिलाल बिन उमैया और जो है मुरारा बिन रबी, ये तीन सहाबा मदीने ही में रह गए थे, इनका किस्सा मशहूर है, अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह अगली मरतबा बताएंगे। तो इस सारे किस्से का खुलासा ये रहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम को इताअत पर उभारा था कि अल्लाह उसके रसूल की मानकर जिंदगी गुजारना है, इसी में हमारी कामयाबी है और इसी में हमारी कामरानी है। तो कहने का मकसद यह है अपनी जिंदगी का मुहासबा करने की जरूरत है, क्या हम अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं अपनी जाती जिंदगी में, अपनी माशरती जिंदगी में, अपने शादी ब्याह में, अपने मौत मैयत में, अपनी तिजारत में, अपने मामलात में, क्या हर चीज में हमने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को और सुन्नतों को देखा है या नहीं देखा, नहीं देखा या नहीं जानते तो जानने की कोशिश करना है, जानने वालों से मालूम करना है और अगर मालूम है तो उस पर अमल करने की कोशिश करना है। अल्लाह तबारक ताला हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक। एक शख्स उठा और उसने उठकर उस ऊंटनी को कत्ल कर दिया, वह कत्ल करने के बाद अल्लाह तबारक तआला का अजाब आया तो वो खंडरात उनके आज तक बाकी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में थे और आज तक भी बाकी है, जो अल उला के नाम से इस वक्त सऊदी हुकूमत ने आसार कदीमा के तौर पर इसको जारी कर दिया है।